channel Variations. It's me, Anam Shafiq, and viewers. Today we are moving from Stockholm, Sweden to Helsinki, Finland through sea on Silja Line. So let's check out the view. सिल्जा लाइन शिप के टोटल 12 फ्लोर्स हैं और मैं इस टाइम इसके 7th फ्लोर पे हूँ। ये इस शिप का मेन फ्लोर है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा शॉप्स हैं। आपको हर चीज़ यहाँ पे मिल जाएगी, गारमेंट्स, खाने पीने की चीज़ें, सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन सब कुछ एक्सपेंसिव है, इसीलिए आप सब कुछ बेहतर है कि साथ लेके आएँ। और इसके अलावा इस शिप पे आपको डिफरेंट रेस्टोरेंट्स मिलेंगे, बार्स मिलेंगे, कसिनोज मिलेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ, बट काफ़ी चीज़ों की वीडियोज़ यहाँ पर बनाना अलाउड नहीं है। तो देखते हैं जिनकी बना सकते हैं वो आपको दिखाती हैं। चलिए।
ये इसका सन डेक है और इस टाइम रात का टाइम है और बहुत ठंडी बर्फ़ हवा चल रही है यहाँ पे और इर्द गिर्द कोई भी लाइट नज़र नहीं आ रही, बस दूर दूर तक सिर्फ पानी ही पानी है। हम तकरीबन इस शिप में शाम को 4:45 पे स्टॉकहोम स्वीडन से चले थे और हमें ये शिप तकरीबन 10:30 AM तक पहुँचा देगी फिनलैंड में, उसके कैपिटल हेलसिंकी में।